जोहार। मैं राकेश डामोर, जयस अध्यक्ष राणापुर। आज एक महत्वपूर्ण बात, आज मैं एक पेपर पढ़ रहा था, उसको मैं मेरे पास ही लेकर बैठा हूँ। उसमें यह था, फाइलों में दबी जनता की आवाज। ये बहुत कुछ कहती है। फाइलों में जनता की आवाज किस प्रकार दबी। इसकी शुरुआत हमारे एक छोटे से गांव से लेकर जिले प्रदेश तक इसका संबंध है। कहीं ना कहीं इस लेख को मैंने पूरा पढ़ा। इसमें बताया गया है कि जो जनता का भरोसा है, जो स्थानीय स्तर के नेता, चाहे सरपंच, जनपद सदस्य, जिला जनपद सदस्य, इनसे ये नेता है, इनसे ना होकर स्थानीय जो छोटे कर्मचारी होते हैं, ब्लॉक लेवल के, जिला लेवल के, उन सब से मोह भंग हो गया। तो जनता अपने काम के लिए सीधे विधायकों, सांसदों से उम्मीद जताती है कि हमारे सवाल, हमारे काम सीधे विधानसभा में पूछे जाए कि हमारा काम क्यों नहीं हुआ है। ऐसा एक आंकड़ा, स्पेसिफिक आंकड़ा आया था। विधानसभा में सीधे किसी जनता ने सीधे विधायकों से मांग करी कि आप हमारे ये जो मुद्दे हैं उनको सीधे विधानसभा में उठाए। उनमें से 2720 याचिकाएं जो प्रस्तुत की, ठीक है, उसमें से कई की सुनवाइयां जारी है। तो ऐसा क्यों? जनता का विश्वास स्थानीय स्तर के कर्मचारी, स्थानीय जो छोटे नेता है, उन पर क्यों नहीं रह पा रहा है? वे ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं? बहुत ही सोचने की बात है। सामंजस्य कर्मचारी नहीं बना पा रहे हैं या नेता नहीं बना पा रहे हैं? इस पर काम करने की जरूरत है। बेसिक मुद्दे, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, जिसको बेहतर करने के लिए प्रशासन ने, सरकारों ने लंबे अरसों से काम किए, कई अधिकारी नियुक्त किए हुए हैं। स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए कई अधिकारी, कई डॉक्टर्स हैं हमारे पास। शिक्षा व्यवस्थाओं के लिए तरह तरह के शिक्षक उपलब्ध हैं हमारे पास। फिर भी शिक्षा में सुधार नहीं हो पा रहा है। जनता देख रही कि हमारे बच्चों को उच्च कोटि की जो शिक्षा मिलनी चाहिए वो आज भी नहीं मिल रही है। तो वो स्थानीय स्तर प्रयास करते हैं, उसके बाद विफल होते हैं, तो उनकी उम्मीद रहती है कि वो सीधे बात रखें और इसमें सुधार का कुछ गुंजाइश करें। स्वास्थ्य में भी वही स्थिति है। रोजगार, पलायन हमारे जो बहुत बड़ी है, जिसको स्थानीय स्तर पे नहीं सुलझाया जा सकता अभी फिलहाल, जिसको प्रदेश से सरकारें ठोस नियम लागू करें, मनरेगा के तहत मिलने वाली राशियों को बढ़ाया जाए, मजदूरी रेट दर बढ़ाया जाए, तब जाकर कुछ होगा। स्थानीय स्तर पर उसमें भी सामंजस्य किसी प्रकार का नहीं है। जो आज मिलना चाहिए दर, उस दर में भी नहीं मिल पाता। स्थानीय सरपंच इस कड़ी को मजबूत करने वाला होता है, लेकिन वो कड़ी को मजबूत कभी नहीं कर पाता है। वो खुद का हित देखता है। वो कभी भी जनता के लिए, जनता को पैसा देने वाला काम में नहीं रहेगा। वो मैंने देख रहे हैं अपन। कुछ होंगे जो देते होंगे, वो तो उनके मन मर्जी से मास्टर उस्टर भर के, जॉब कार्डों में उनके नाम चला के खत्म कर लेते हैं। तो जनता का विश्वास उठता जा रहा है निचले स्तर पे। इसको सुधार की जरूरत है। कर्मचारियों में भी हर एक छोटे काम के लिए बेचारे व्यक्ति से पैसा लिया जाता है। तेरा हम काम कर देंगे, इतना दे दो, उतना दे दो, पैसा हर चीज में।
यहाँ विश्वास खत्म हो रहा है। इसीलिए जनता अपने से ऊपर अपने चुने हुए विधायक या जो भी है, जो डायरेक्टली तो उनसे पैसे की डिमांड नहीं कर सकते, उनके पास उम्मीद ले रहे हैं कि वो वहाँ पे कुछ बात करें। तो क्या ये होना चाहिए? चलो ठीक है, वो भी जन चुने हुए हैं, पर सीधे जहाँ पर नियम लागू होते हैं वो जरूरी है वहाँ पे करवाना। स्थानीय स्तर पर जो हो जाए उसमें क्यों नहीं सुधार हो रहा है? सोचने की है। सोचिए, आगे बढ़िए। शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, इसमें बिजली, सड़क, सिंचाई, सारे मुद्दे निचले स्तर वालों के बस के नहीं रहे हैं भाई। सुधार की जरूरत है। बड़े बन के फिरने से काम नहीं चलता है। सुधार के लिए निचले स्तर पे जनता के लिए लड़ना पड़ेगा, तो सुधार होगा। हम आप मिल के प्रयास करेंगे और इस कड़ी को तोड़ेंगे मजबूती से। नया काम, नई तेजी, युवा ऊर्जा के साथ करेंगे। फाइलों में दबी जनता की आवाज, फाइलों में आज जनता की आवाज दबना नहीं चाहिए। आज का तंत्र ऐसा हो गया है कि जनता की आवाज को दबाया जाता है। जनता की आवाज आप बने हो उसे दबाने के लिए नहीं, उसे मजबूत करने के लिए। राइट? देन नो बेर, किसी से कोई दुश्मनी ना रख के मजबूती से काम करें, वही सक्सेस होगा। ठीक है, लगे हैं, आप सब भी लगे। सबको मेरा जोहार। जय आदिवासी। ठीक है।